हेलो नमस्ते। आज अंडे की नई रेसिपी बनाना सीखें, जिसके लिए हमने 2 कच्चे अंडे को ले लिया है। दोनों को बर्तन में फोड़ करके निकाल लिया। इसका छोटे से कड़छुल में थोड़ा सा तेल दर करके इसे चारों तरफ घुमा लेंगे। इसके बाद इसमें हम अंडे को डाल देंगे। जब कड़छुल गर्म हो जाए इसके बाद लाल मिर्च, नमक और प्याज और सबको डाल करके इसे हम अच्छे से पका लेंगे धीमी आंच पर। इसके बाद हम इसे चम्मच की मदद से पलट लेंगे और फिर ये हमारा पौंच बन करके ये देखिए कितना तैयार हो गया। कितना जल्दी और कितना खूबसूरत। अभी बनाएं और खाएं, मिनटों में पौंच।